गला खराब है, जुकाम है, खांसी है और भूख नहीं लग रही तो ये रेसिपी आपके लिए। इसका मेन इंग्रेडिएंट है काली मिर्च, लहसुन, अदरक का पेस्ट। अदरक का कहवा तो आपने सुना होगा, लेकिन ये रेसिपी जरूर ट्राई कीजिए अगर तो आपको जुकाम है और आपको भूख नहीं लग रही। जी हाँ जनाब, ये मेरी खुद की रेसिपी और इसका मेन इंग्रेडिएंट है काली मिर्च और लहसुन अदरक का पेस्ट। इसके लिए सबसे पहले आपको चाहिए 1 अदद प्याज, जिसको आपने बारीक चॉप कर लेना है। ऑयल में आपने खड़े मसाले डालने हैं, उसको फ्राई करना है। फिर आपने 4 टेबल स्पून के करीब यानी 2 गुत्थी लहसुन और उसका पेस्ट आपने करके इसको अच्छी तरह से फ्राई करना है। याद रहे कि लहसुन कच्चा नहीं होना चाहिए और ना ही लहसुन ओवर फ्राई होना चाहिए। गोल्डन ब्राउन करने के बाद आपने इसमें शामिल करना है 4 ही टेबल स्पून के करीब अदरक का पेस्ट और फिर शामिल करें इसमें लाल मिर्च, नमक, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, गरम मसाला पाउडर, काली मिर्च। काली मिर्च तकरीबन 1 टेबल स्पून के करीब होनी चाहिए। इसमें आपने काली मिर्च का इस्तेमाल ज्यादा करना है। अच्छी तरह से भुनाई करें। जब भुनाई हो जाए तो थोड़ा सा पानी डालकर इसको दम लगा दें। दम लगाने से ये होगा कि जो अदरक और लहसुन का जायका है वो मसाले में अच्छी तरह से रच बस जाएगा। फिर इसमें शामिल करें कलौंजी और मेथी। आपने इसको 2 कप पानी लगाकर दम लगा देना है। अपनी मर्जी के मुताबिक शोरबे को गाढ़ा करें। और यहाँ पर तैयार है आपका अदरक लहसुन का शोरबा। बॉइल्ड एग्स और गर्म चपाती के साथ नोश फरमाई। यकीन माने बहुत ही मजे का होता है। यखनी गोश्त का सालन को साइड पे रखें। मेरे घर में बहुत पसंद किया जाता है। उम्मीद है आप लोगों को भी अच्छा लगेगा। एक ट्राई जरूर करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब। अल्लाह हाफिज।